धीर्धयनं श्रवणपटेयतिवरा महावाक्य जनार्दन सच्चिदानन्दत्वं शरणं व्रजेश यादवेन्द्रं दयादाता पुंडरीक्षा क्षीरसागर शैलम कमलनयनम नमस्तुते नमामि श्री हरि। धैर्य से जिसको धारण किया जाता है, कर्णपटुओं से जिनका पान किया जाता है, ऐसे सच्चिदानंद भगवान श्री यादवेंद्र सरकार को मैं नित्य ही चिंतन करता हूँ, नमन करता हूँ। जिनको नमन करने से मंगल आदि मंगल तो हो ही जाते हैं, साथ ही में बहुत बड़ा बल मिलता है मनुष्य। कलयुग पड़े बुद्ध का वारा और शिव भोला लगता हमें प्यारा। मल का मास प्रगट भय जाना, कृपा करो शंकर भगवाना। शिव का नाम कल्याण दिखावे, शिव का नाम ज्ञान बन जावे। शिव ही जगत गुरु भगवाना और जगत का करे कल्याणा। मल का मास जब मल चढ़े और कलिमल मल है अथाह, और जो इस दलदल में फंसे तो निकल नहीं कोई पार। दलदल में आत्मा फंस जाए, मृत्युलोक और कलयुग की कालिमा में आत्मा फंस जाए, इस भवसागर से बाहर निकलना बड़ा मुश्किल होता है। बड़े बड़े तैराक, बड़े बड़े सिद्ध, बड़े बड़े महात्मा, बड़े बड़े धनपति और बड़े बड़े राजाओं को हमने डूबते देखा। क्यों? क्योंकि छोटा सोच जिनका रहे कभी पार नहीं पाए। जो अपना ही भला सोचे तो निर्बल वह कहलाए। तो परहित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अधमाई। जो परहित में करे रे कल्याणा, उसके साथ होए शिव भगवाना। शिव प्रदोष पड़े जिस दिन, संकट का जो संकल्प करे, तो शंकर मंगल करते हैं जब कोई त्रयोदशी व्रत वास करे। तो जो त्रयोदशी व्रत करत हमेशा, और तन नहीं ताके रहत कलेशा। शंकर नाम निशंक सदाई, भरोसे रहो नित बासर माही। उस भोले की शरण पड़ो, फिर काऊ की शरण में क्यों डोलो। शंकर भोले की शरण पड़ो, फिर क्यों काऊ की शरण डोलो। सारे मल हट जाते हैं जब शिव का बल मिल जाता है। शिव शक्ति की जब कृपा होए तो छल बल सब हट जाता है। शिव शक्ति है ब्रह्मांड शक्ति और निराकार की ज्योति है। जिसके हृदय में प्रकाश करे तो शंकर की कृपा वहाँ होती है। ओम नमः शिवाय। हर हर महादेवाय, पशुपतिनाथाय, नीलकंठाय, घगगम घगम। ओम सिद्धादस्वाधियाग्रत्या दता मयो असुगुणो घगमं चुंडमुंडमत्ता। निवृत्यांत नाम रुद्रा एकोदश रुद्रम। ओम नमः शिवाय। हर हर महादेवाय, पशुपति नीलकंठाय नमस्तुते नमः। घगगम खड़ग खंबनी ज्वाला तमेश्वरी बागेश्वरी महेश्वरी। यदा दृष्टि ततो मयो प्रतक्षते द्रपाणि रूपाणि भ्रात्रान्वा। ओम हिम हिम कमले चामुंडा विचे ततो गुणा तमो गुणे
शत्रुतुण्डत्यान्तानायशो सगगं शिरसा सवभवरदा अगमा निगमं ब्रह्मविद्वाति अग्रज्ञात्वा त्वामाना सुम्रयत्त भागीरथी भयवारिणीं ततः प्रियांते उमा भार्या उमं नमस्तुके नमः शिव तत्त्वारूपाणि तत्त्वतुण्डालं तुण्डलूपम् अखण्ड ब्रह्मण्डं सकण्ड खण्ड खण्डमैखण्डदुदण्डनं चण्डरामं चण्डमुण्डमाला भवति वागम्बरो त्रिलोचनं चातुर्चतुर्भुजारवङ्ग्यम्बुशङ्गुवङ्गधार्यम् त्रिशूलं त्रित्यादनामं तडग तडग तिक तक काम घम घग घगम अगघमा गवो निगमं सुर सुर सौम्यमृताञ्जन्तजुतैजं पुंज महाकाल लक्ष दत्तात्रेये दत्तात्रेये प्रत्यं मार्कण्ड संवरं तजमयो स्वास्वन्तनामानमनम ओम भुभुवा स्वाहा महामृत्युंजय जापो भवती यमराज भय दरिद्र भय रोगो भय नास्ति नमस्तुते नमः शिवाय। मलमास में चंबल किनारे एक कुंडों हमें मिला और मारकंड्य की भक्ति का देखो कमल वहां खिला और भील था एक नंदीग्राम और कोट्या भील नाम था और कोटि कोटि शक्ति का और देखो रूप विशाल था। वो भक्त था शिव का बड़ा शिव नाम ही जपता रहा शक्ति उसकी थी डाढ़ देवी और उसकी भक्ति करता रहा। कलयुग और कलिकाल में ये आंखों देखे हाल में और भीतरिया कुंड के विशाल में देखो खड़ा तो है उमा कोटिया भील भक्त कलयुग में सामने जब आया और नंदीग्राम चंबल के तट पर भक्ति करते हमने पाया। ओम नमः शिव जाप करे और करे कुंड स्नान और शक्ति उसमें जागृत हो गई और मिल गए शिव भगवान। तो भीतरिया कुंड के अंदर स्नान करने से उसे ज्ञान की अनुभूति हुई और एक छोटा सा झोपड़ा उसने एक नदी के किनारे बना रखा था जिसे कोटियाभील किला कहते हैं। उस किले में ही कमल खिला भक्ति का कमल खिला डाला शिव शक्ति का मल मास में देखो उसने यज्ञ रचा डाला। उस यज्ञ से ज्योति प्रकट हुई शक्ति शिव शक्ति प्रकट हुई। तब बोली क्या वरदान तुम्हें दें और शक्ति यहाँ प्रचंड हुई शिव शक्ति रूप प्रचंड अग्नि और प्रज्वलित हो गई। तब बोला कोट्याभील क्षत्रिय वंश शक्ति प्रकट भई जाओ मुकंद घाटी है ये मुकंदरा गति जान क्षत्रिय वंश का राज चलेगा और 400 वर्ष महान 400 वर्षों तक क्षत्रिय वंश मुकंद बाल मुकंद कृष्ण उपासक और राज यहाँ पे चलाएंगे ब्रजनाथ जिनके वश में होंगे और ऐसा किला बनाएंगे उस गढ़ किले में बाबा ब्रजनाथ ब्रज से यहाँ आएंगे और मथुराधीश पधारेंगे ये नंदग्राम बन जाए नंदग्राम बनेगा और अंग्रेज भाग जाएंगे सब सारा मल ही हट जावेगा
और मलेच्छराज जब हटे हटे और फिर लोकतंत्र प्रगटावेगा। और तेरा नाम तो अमर रहे रे कोट्या कोटा ये नाम कहावेगा। और अमर शक्ति होगी अमर निवास गोदावरी धाम, बजरंग खड़ा हो जावेगा। मौजी बाबा भी मौज करे, आश्रम उनका बन जावेगा। और बड़े बड़े राजाओं को मौजा भी मौज करावेगा। और ब्रह्म उपासक ब्रह्म शक्ति ब्रह्मवेता वह कहलावेंगे। और जिसको भक्ति की मौज लगे वह मौजी आश्रम आवेंगे। तो बड़े बड़े राजा चरणों में झुके और झुकाए, ऐसी धरती कोटा नगरी जो कोट्या भील प्रगटाए। और खड़े गणेश शक्ति यहाँ सिद्ध करे सब काम। और गणेश पाल के गणपति और बुद्ध प्रदोष गतिमान, बुधवार प्रदोष के दिन गणेश पाल के गणेश की स्थापना कोट्या भील ने की। और विस्तृत रूप विचित्र भवानी, चंबल रूप अखंड में जानी। चंबल च का मतलब चर्मण्यवती। कोट्या भील अपनी चर्म को और देखो लगा जलाने यहां अपनी देह को, शिव शक्ति के नाम पे गलाने लगा यहां। चर्मण्यवती खुश हो गई उससे और दूध बना जल सारा। और नीलकंठ दर्शन देने आ गए बाबा, जहां बहती जल की धारा। नीलकंठ चंबल तट के ऊपर है। और ये नीलकंठ मंदिर जो बूंदी के राजाओं द्वारा स्थापित है, इसका जलाभिषेक हजारों फुट नीचे होता है। तो नीलकंठ नीलांबर शिव भोले बाबा भंडारी। और तहखाने में दौलत भर कर और शक्ति पुज रही प्यारी। अरे नंदी नाड्या बैठ सवारी और कुंड भीतरी रूप दिखा। और पंचमुखी बन गए महादेव, काले पत्थर रूप दिखा। तो भीतरिया कुंड की शक्ति भारी और भीतर शिव का वास रहे। और मल का नाश करे भोले भंडारी, जो भक्ति शिव की पास रहे। तो भगवान शंकर पंचमुखी कालेश्वर बाबा, कालों काल काल गति प्याला, अमृत रूप वखंड भवानी। पंचमुखी गणपति में जानी, रूप अखंड गणपति कति सेवा। कुंड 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 मति देवा, त्रिवेणी बै जग जग सारी। चंबल उससे अमृत प्यारी, ऐसी शक्ति महातप जावा। शिव प्रदोष गति वाणी आवा, वाणी वेद वेद गति जाना। शिव प्रदोष व्यापक गति माना। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेवाय पशुपति। नीलकंठे लंबोदरेकदंतं सर्वत्र विघ्ननाशा, त्रिलोचना चंद्र लीलाट पटदे त्रिपुंड तिलकम, चतुर्भुजं मुक्तामणि परम प्रसन्न शिव। हर हर महादेवाय नमस्तुते रामेश्वरम परम बिल्व पत्र रसाय। ओम नमः शिवाय नमो नमः। जाग कोट्या तेरे नाम से नगर बसे सुखधाम, कोटा उसका नाम रहेगा अमर है तेरा ये नाम। को का मतलब है कोप, प्रकोप। यदि किसी व्यक्ति के ऊपर संसार में कोई प्रकोप हो जाए, भारत के किसी राजा पर कोई प्रकोप हो जाए, भारत के किसी नागरिक पर कोई प्रकोप हो जाए और वो कोटा में प्रवेश कर जाए, तो कोटा, तो उस कोप को नीलकंठ महादेव, गोदावरी धाम के हनुमान जी और भीतरा कुंड के पंचमुखी महादेव टालने में सक्षम है। जा तेरा ही रूप बन गया, देखो हटा दिया सब काला। और काला रूप बन पंचमुखी बन शंकर रूप विशाला।
और त्रिवेणी की धार बहे और धार बहे अमृत धारा, और शिव की जटा में गंग निकल रही और शिव का रूप लगता प्यारा। हनुमत देखे शिव के मुख को और गणपति पुत्र प्रगटा डाला, पंचमुखी गणपति रूप और बाला बाला कराई बाला। कराई में हनुमान जी भी आ गए और हंसने लगे। रूप तुम्हारा है त्रिपुरारी, क्या रूपक ये बनाया। और कोटा बन गए महादेव और कोटा नगर बसाया। और राजन राज राज हाडन के हाडन राज चलाया। और मलमासों में कथा प्रगटी और शिव शक्ति ने गाया। कोटा का ये कल्प भवानी कोट्या भील सुनाया। सुने सुनाए जो इसके उस पर कोप न कोई पाया। सारे कोप हटा देते हैं और भोलेनाथ भगवान दर्शन कर लो कोटा में। और भीतरा कुंड शिवमान नीलकंठ में करो उपासना। और झर झर गंगति गति जान, बड़े बड़े राजाओं को दे दी मां संतान। अरे शक्ति बड़ी मथुराधीश की और ब्रजनाथों गति पाए। रावण को भी मार देते हैं और राम बन के वहां आए। कोटा में रावण को मारने भी लक्ष्मीनाथ जाते, राम नहीं जाते, क्योंकि लक्ष्मीनाथ की कृपा है। कोटा बसे अपार, राजधानी होगी भारत की, बोले शंकर त्रिपुरार। एक दिन ऐसा आएगा जब कोटा भारत की राजधानी होगा। ये घोषणा मलमास में महादेव स्वयं कर रहे हैं। ऐसा कैसे होएगा, क्या कह दिया संकेत। अरे कल की भगवान जब प्रकट होंगे तो राजधानी का है, तो राजधानी बनेगी भारत की। ये कोटा नगरी कोई हंसी मजाक का खेल नहीं। ये चंबल किनारे एक नगरी, विशेष नगरी है और नंदग्राम है। या तो वृंदावन चमका द्वापर में, कलयुग कोटा चमकेगा। और अयोध्या चमकी त्रेता युग में, और सतयुग में ध्रुव चमकेगा। तो ध्रुव चमका सतयुग में, त्रेता में अयोध्या चमकी, द्वापर में वृंदावन चमका और कलयुग में कोटा चमकेगा। क्योंकि कल की अवतार की सारी लीलाएं भगवान कलंकेश्वर कोटा नगरी में करेंगे और कोटा को अपना आधार स्तंभभूत बनाएंगे। जिसका सपना भी किसी ज्योतिषी और भविष्य वक्ता को नहीं आता, लेकिन वाणी को आता है तो बताना धर्म समझती है। क्योंकि ये कोट्याभील की महादेव की शिव शक्ति की वाणी है और शिव प्रदोष पर इसे प्रसारित किया जा रहा है। सुने सुनाए ये प्रसंग, उसका हो कल्याण, शिव जी की उस पर कृपा और मिले उसे भगवान। बोलो जय शिव। बोलो भीतरा कुंड सोमेश्वर महादेव, गोदावरी धाम के हनुमान, कराई के बालाजी की जय, नीलकंठ महादेव की जय, ब्रजनाथ भगवान की जय, मथुराधीश बाबा की जय, चर्मण्यवती महाशक्ति मार्कंड भगवान की, कोट्याभील डाड़ देवी माता की, गणपतिनाथ खड़े गणेश, गणेश पाल के गणेश की जय शिव।